ये मिक्सर का बहुत बड़ा इशू है, इसका खर्चा भी ज़्यादा है, पूरा मोटर का इशू है। हम लोग ने चेक किए, पूरा मोटर इसका अंदर का आर्मीचर चेंज करना पड़ेगा। कस्टमर को कॉल किए, वो मैडम अभी तक कॉल नहीं उठाई है, उनका कॉल आएगा बनाओ तो मैं आपको दिखाऊंगी। चलो भाई, जब तक आराम कीजिए। अंकल भी बैठ गए। देखिए ये मिक्सर का घुस गया है, देखिए वो बोलते कपलर किधर आके गिरा है। ये मिक्सर का बुझ गया है, अभी तक का रिजल्ट यही है। अभी पूरा ओपन करेंगे फिर क्या गया है मैं बाद में बताती हूँ आपको। का प्रॉब्लम है, मोटर पूरा बाहर निकालना पड़ेगा। अंकल कनेक्शन कर रहे, निकाल के फिर उसको बुश सेट करना पड़ेगा। दिख रहा है दोस्तों, बुश चेंज करना पड़ेगा दोस्तों। आ जाओ। वाला निकालने की जरूरत नहीं, मिक्सर में वायर था निकालते मोटर निकल गया दोस्तों। करते हैं, मोटर आ गया बाहर। अभी इसमें हम लोग को बूझ डालना है, जो बूझ जब बूझ डालेगी मैं आपको बताती हूँ। चलो मोटर ओपन कर रहे हैं बूझ डालने के लिए। मोटर ओपन हो गया है, बूझ डालेगी अभी। उसमें से बूझ निकाल के उसमें सेट करेंगे। दिख रहा है, कहाँ से दिखेगा? इनका हाथ तो इतना बड़ा 2.5 किलो का हाथ है, ऐसा आप लोग बोल रहे हो। ये ब्रैकेट चेंज किए, इनका ये ब्रैकेट हटा दिए। उसमें का बूस उसमें सेट नहीं हो रहा था, इसलिए पूरा वो ब्रैकेट ही चेंज कर दिए। ये बूस उनका निकल नहीं रहा था, पूरा जंग पकड़ा था। अभी निकलने का तो पूरा टूट जाएगा, इसके लिए नया ब्रैकेट, नया मतलब एकदम न्यू नहीं, ऐसा सेकेंड हैंड का भी सेट कर रहे हैं हम लोग। एक होता है इसके नीचे होता है वो बूस चेंज करने का है। हर चीज़ को क्लीन करना पड़ता है, क्लीन करके हम लोग फिटिंग करते हैं। देखो बिना क्लीन करे हम लोग कुछ भी काम नहीं करते यारो। इसके अंदर दिख रहा है काला काला, पूरा हम लोग साफ करेंगे फिर फिटिंग होगा। समय तो फटाफट खोल दिया, अभी फिटिंग करने में टाइम जा रहा है। देखा वो अभी 19-20 आगे पीछे हो गया है, मैं आपको फिट करके बताती हूँ। चलो अभी फिटिंग करेंगे। अभी अंकल चेक कर रहे हैं, अभी मोटर चालू हो गया। अभी मेन वायर में डालेंगे। अभी इतना देर सीरीज में चल रहा था। अभी देखिए अगर मैं छोड़ूंगी तो मोटर आके स्लिप होके वो बाजू गिर जाएगा। हम लोग ये ऐसा एक व्हील जैसा उसके पर से चेक करते हैं। अभी मिक्सर चालू हो गया है। करो ना फ्रेंड्स, इसका जो पार्ट्स है ना, एक बार ओपन होता है फटाफट ओपन हो जाता है, फिर स्क्रू सेटने होता है ना तो स्लिप हो जाता है। इसको बहुत टाइम लगता है 4 स्क्रू फिट करने के लिए ब्रैकेट का। ऑयल डाल रहे, देखो ज़रा फ्री हो जाएगा मोटर। ये ऑयल इसका अलग से लेकर आते हैं, तो दुकान में मिलता है मार्केट से, वो ऑयल ही डालते। दूसरा नारियल तेल अगर डाले तो पूरा मोटर जाम हो जाएगा। देखिए कस्टमर भी आ गया है मिक्सर मांग के, अभी फिटिंग कर रहे हैं अंकल। फिटिंग करके कस्टमर ऐसे ऐसे बात कर रहे जैसे कि प्लेट में खाना आया, खाना खा के हाथ धो लिया। काम कैसा होता है, नाजुक काम है, धीरे धीरे करना पड़ता है। कस्टमर समझते ही नहीं है। फ्रेंड्स देखो मैं आपको पूरा करके दिखाती हूँ। भी सेट हो गया है, बॉटम लग गया है। अभी हमारा मिक्सर चालू होएगा। आज का वीडियो में ही ख़त्म करती हूँ। आप लोग को पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। Mo swingete gitu ibarat kapau sudah itu गैस लगी लगी नाम चले गए भाई। बोलने का वक्त हो चुका है, मेरा काम पूरा हो गया है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मैं आपसे मिलती हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैं ये वीडियो है ना, मेरा तमिल में भी आता है, हिंदी में भी आता है। आप मेरा तमिल वीडियो भी देखिए। आप लोग मुझसे तमिल सीखना, मैं फीस नहीं लेगी। बाय, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। नेक्स्ट दूसरे वीडियो में देखती हूँ। बाय।
मिक्सर चालू हो गया, उसका मेन वायर टूटा हुआ था, उसको भी साफ करके जॉइंट मार के उसको भी चालू हो गया। देखिए डालेंगे इसमें 4 स्क्रू डालना पड़ता है इसको। एक स्क्रू नीचे गिर गया है, अभी मिक्सर चालू हो जाएगा। मिक्सर चालू, इसका मेन वायर टूटा था फ्रेंड, मेन वायर भी जोड़ दिए, वो मिक्सर चालू हो गया है। अभी सफ़ेद कलर मिक्सर को स्क्रू लगाए थे, अभी पीला कलर मिक्सर को स्क्रू लगाएंगे। आ जाओ दोस्तों। चलो मिक्सर को स्क्रू लग गया, फिर दूसरे काम में मैं आपको देखती हूँ। बाय, जब तक आप भी आराम करो मैं भी आराम करती हूँ। ठीक है ना, डन। चलो, वीडियो आपको पसंद है तो मुझे सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट मैं आपको दूसरे वीडियो में मिलती हूँ। बाय, लव यू।